ये बंदा एक ड्रिल की सहायता से अपनी गाड़ी के आगे छेद कर लेता है, जिसके बाद एक लोहे का तोता लेकर उसके नीचे एक इंजेक्शन सेट कर लेता है और वहीं एक तरफ प्लास्टिक और इंजेक्शन की सहायता से कुछ इस प्रकार की मशीनें बना लेता है और उन्हें गाड़ी के अंदर सेट कर लेता है, जिसके बाद उसके ऊपर स्प्रे की सहायता से अलग अलग प्रकार के कलर करने लगता है। ये लगभग पूरा ही हो गया है, पर आगे देखने से पहले चलो तुम्हें आज एक सच बताता हूँ। एक बाप को चाहे कितनी भी मुसीबतों का सामना करना पड़े, पर वो आपके लिए 2 वक्त की रोटी जरूर ला कर देता है। तो आज उस बेचारे बाप के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और पत्थर दिल वाले कृपया वीडियो से दूर रहे। साथ अपने प्यारे पापा के लिए ये वाला इमोजी जरूर सेंड कर देना। जब ये बन जाती है तो गाड़ी इतनी मस्त दिखती है।